छोटे बच्चे और शिशु को खांसी के इलाज के लिए दवाई नहीं दिया जा सकता है। खांसी का उपचार घरेलू उपयोग से किया जाना ज्यादा सुरक्षित और कारगर रहता है। इसलिए बच्चों में खांसी के घरेलू इलाज ज्यादा इस्तेमाल किया जाता है। शिशु के खांसी के लिए घर उपचार सुरक्षित भी होता है। चलिए आपको बच्चे की खांसी के घरेलू उपचार के बारे में बताते हैं। छोटे बच्चे के लिए शहद खांसी की दवाई का काम करता है। ये बलगम और कफ को पतला कर बाहर निकाल देता है। आप 1 साल से अधिक उम्र के बच्चे को खांसी से निजात पाने के लिए 1 चम्मच शहद रोजाना खिलाएं। ये खांसी को गंभीर रूप लेने से रोकती है और बेहतर नींद लाने में मदद करता है। गले में जमा बलगम को साफ करने के लिए बच्चे को गर्म भाप दिलवाएं। इससे शिशु को काफी आराम मिलता है। खांसी होने पर शिशु को अधिक मात्रा में तरल पदार्थ दें। कैफीन फ्री चाय, सूप या नींबू मिलाकर गुनगुना पानी पीने से बलगम साफ होने में मदद मिल सकती है और गले में खराश का इलाज भी होता है। इसके अलावा आप दिन भर में बच्चे को गुनगुना पानी अधिक पिलाएं। शिशु का सिर थोड़ा ऊंचा करके लिटाएं। इससे उसे सांस लेने में आसानी होगी। गर्दन के पीछे तकिया लगा दें, जिससे बच्चे का सिर आसानी से ऊपर उठ सके। छोटे बच्चे का जुकाम और खांसी का इलाज लहसुन और अजवाइन से भी किया जा सकता है। लहसुन में बैक्टीरिया रोधी गुण होती है और अजवाइन वायरस एवं बैक्टीरिया को मारने में काफी कारगर होता है। लहसुन के 2 या 3 कलियां और 2 चुटकी अजवाइन लेकर तवे पर 1 मिनट के लिए भून ले और फिर इस मिश्रण को ठंडे होने पर बच्चे के पास रख दे। तो इसकी स्मेल बहुत ही इफेक्टिव होती है। तो इसकी खुशबू से बच्चे को खांसी या जुकाम में काफी रिलीफ मिलता है। घरेलू नुस्खों की मदद से आप शिशु का खांसी का इलाज कर सकते हैं, लेकिन अगर आपको ये लक्षण दिखे तो आप तुरंत बच्चे की डॉक्टर मींस पीडियाट्रिशियन से जरूर मिलें। फर्स्ट, लगातार खांसी होना। सेकंड, खांसी ना आने पर सांस लेने में दिक्कत। थर्ड, हर बार सांस लेने पर पसलियों के बीच की त्वचा का खींचना। फोर्थ, सांस लेने के दौरान घरघराहट की आवाज आना। फिफ्थ, खांसने पर चेहरे का नीला हो जाना। सिक्स्थ, सीने में तेज दर्द। सेवेंथ, खांसी में खून आना। 8, 104 डिग्री फ़ारेनहाइट से अधिक बुखार। अगर शिशु में इन तरह के लक्षण दिख रहे हैं तो आपको नजरअंदाज नहीं करना चाहिए। ये किसी भी गंभीर स्वास्थ्य समस्या के संकेत हो सकते हैं, जिनका समय पर इलाज किया जाना जरूरी है। होप करता हूं आपको ये वीडियो पसंद आया होगा। अगर आपको ये वीडियो पसंद आया है तो इसे लाइक करें और हमारे चैनल हे बेबी को सब्सक्राइब करें।